एक कुत्ता खुश होकर अपनी कचौरी लोगों को बेचता था और लोग भी खुश रहते थे। एक दिन बहुत बारिश आई और उसकी कचौरी गिर गई और वे रेलवे स्टेशन के पास जाकर रोने लगा। और उसके बाद वे अपने दोस्त के पास गया, उससे सहायता मांगी और उसके दोस्त ने उसे नाई का काम दिलवा दिया। नाई के काम से प्राप्त होने वाले पैसों से उसने एक कचौरी की दुकान खरीद ली और उस दुकान से वह बहुत पैसे कमाने लगा और अमीर बन गया। उसकी मेहनत के लिए आप सभी लोग सब्सक्राइब करें।